Good morning, guys. Welcome back to my channel. Hope you all are doing well. So, today is Saturday, and we will be going for our monthly grocery. तो मैं जल्दी जल्दी में आज लंच बना रही हूँ. तो लंच में मैं बना रही हूँ फ्राइड राइस. तो मैंने स्टोव पे 2 पैन डाला. एक पैन में मैंने पनीर फ्राई होने डाल दिया है. दूसरे पैन में मैंने ऑयल लिया है. ऑयल के गर्म होते ही उसमें क्रश्ड गार्लिक डाला है. गार्लिक को मैं यूजुअली क्रश करके ही डालती हूँ क्योंकि उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इंस्टेड ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट. तो मैंने गार्लिक को फ्राई कर लिया है टिल उसका रॉ स्मेल चला जाए. अब मैं इसमें चॉप्ड अनियन ऐड की हूँ. अनियन को भी मैं सॉटे करके कुछ देर ढक के पकाऊंगी. अनियन भी ट्रांसलूसेंट हो गया है, आप देख सकते हो. तो मैं इसे मिक्स करके इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी. तो स्पाइसेस में मैं ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक, ऐड करूँगी. फिर इसे मैं एक क्विक सा मिक्स दे दूँगी. मैं ज़्यादा स्पाइसेस ऐड नहीं करती हूँ फ्राइड राइस बनाते टाइम. अगर आपको और भी कुछ स्पाइस डालना है तो आप डाल सकते हो. इसके बाद मैंने जो भी वेजीज़ मेरे पास थे लाइक कैरेट और ग्रीन पीस मैंने लिया है. आप बीन्स, कॉर्न, कैप्सिकम, बेल पेपर कुछ भी ऐड कर सकते हो जो भी आपके पास है. मैंने बस कैरेट एंड ग्रीन पीस ऐड किया बिकॉज़ मैं पनीर फ्राइड राइस बना रही हूँ. ऐड करने के बाद मैं इसे जल्दी से पकने के लिए मैंने इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया है. फिर मैं सॉल्ट के साथ सब ही सब्जियों को अच्छे से ढक के पका लूँगी. कुछ देर पकने के बाद मैं इसे एक क्विक सा मिक्स दे रही हूँ. फिर मैं यहाँ पे फ्राइड राइस के लिए विनेगर और सोया सॉस इज़ मस्ट. तो मैंने वाइट विनेगर करीब 1 स्पून ऐड किया है. एंड सेम मेरे पास डार्क सोया सॉस था. आपके पास जो भी आप वो ऐड करें. अगर आप लाइट सोया सॉस यूज़ कर रहे हो तो आप 1.5 चम्मच के करीब डालें. मैंने 1 चम्मच विनेगर, 1 चम्मच के करीब सोया सॉस डाला है. इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी. और मैंने ब्राउन राइस को बना के रखा था. आप ब्राउन राइस की जगह वाइट राइस भी यूज़ कर सकते हो बट मैंने ब्राउन राइस यूज़ किया है. बहुत ही हेल्दी रहता है एंड कुछ टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं आता है. बहुत अच्छा लगता है खाने को. तो मैंने ब्राउन राइस को सभी सब्जियों में मिक्स करके इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी. आप सेम प्रोसेस वाइट राइस के साथ कर सकते हो. और अगर आपको ब्राउन राइस, सिंपल ब्राउन राइस खाना पसंद नहीं है तो आप एक बार ये ट्राई करके देख सकते हो. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगा. तो मैंने अच्छे से सब कुछ मिक्स कर दिया और ढक के 1 मिनट के लिए मैं इसे भी कुक करूँगी. सभी वेजीज़ एंड ब्राउन राइस अच्छे से कुक हो गया है. अब मैं ऑरिगेनो ऐड कर रही हूँ. एक्चुअली मैं चिली फ्लेक एंड जब ब्लैक पेपर ऐड की थी उस टाइम ऑरिगेनो भूल गई थी. तो मैंने अभी ऐड किया है ऑरिगेनो. आप स्किप भी कर सकते हो. और मैंने पनीर को फ्राई करके रखा था तो मैंने फ्राइड पनीर ऐड किया. आप इसकी जगह स्क्रैम्बल्ड एग या चिकन कुछ भी डाल सकते हो लाइक चिकन फ्राइड राइस, एग फ्राइड राइस या फिर सिंपली और भी वेजीज़ ऐड करके वेज फ्राइड राइस भी बना सकते हो. मैंने पनीर ऐड किया है तो पनीर फ्राइड राइस काइंड ऑफ. मैं सभी को अच्छे से मिला ली. बस हमारा फ्राइड राइस रेडी है. मैंने इसे सर्व किया. अब हम चलते हैं अपना मंथली ग्रॉसरी लेने. तो मैं ग्रॉसरी लेने के लिए हम कॉस्को आए हैं पहले. तो हम कॉस्को से कुछ चीज़ें लेते हैं और जो नहीं मिलता वो हम लाइक इंडियन चीज़ें लाइक स्पाइसेस एंड जो भी रवा एंड ऑल हम इंडियन स्टोर से लेते हैं, वेजीज़ एंड ऑल. तो ये है कॉस्को. मैं कुछ क्लिप्स रिकॉर्ड की हूँ आप लोगों के लिए.
ग्रॉसरी लेने के बाद हम रिटर्न घर आ गए हैं। आप देख सकते हो सब ग्रॉसरी को हम सैनिटाइज़ किए पहले। अब मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या लाया कॉस्को से। तो कॉस्को से जनरली मैं फ्रूट्स एंड प्रोड्यूस लाना पसंद करती हूँ। तो मैंने फ्रूट्स में लाया ब्लूबेरीज़, स्ट्रॉबेरीज़ जो हम ब्रेकफास्ट में लेते हैं ओट्स के साथ, मैंगो, ऑरेंज। ये ऑरेंज बहुत छोटे छोटे से होते हैं और बहुत जूसी होते हैं और इसमें एक भी बीज नहीं होता, लाइक सीडलेस होते हैं। और इसका नाम है क्यूटीज़। पेयर, एप्पल्स, ये भी मैंगो है। कॉस्को में 2 टाइप्स के ही मैंगो रहते हैं तो मैंने दोनों ले लिया था। अब मैं जो भी कॉस्को से जो भी वेजीज़ लाई हूँ वो मैं दिखाती हूँ। तो मैंने लाया लेमन। कॉस्को होलसेल मार्केट है तो वहाँ पे हर चीज़ बल्क में ही मिलता है। तो लेमन हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं लाइक ग्रीन टी में एंड ऐसे भी, तो लेमन ले लिया मैंने। सेम जिंजर, तूर दाल। कॉस्को में जनरली इंडियन, कभी कभी इंडियन चीज़ें भी मिल जाती है तो दाल मिलता है, दाल आटा तो मैं ले आती हूँ। तो तूर दाल, स्पिनच, टमाटोज़ एंड एग्स। वाइट एग्स भी रहते हैं बट हम ब्राउन एग प्रेफर करते हैं तो मैं एग्स ब्राउन एग लाई हूँ। और अनियन, तो यहाँ के अनियन बहुत बिग साइज़ेस के रहते हैं, लाइक इंडिया का 4 अनियन इज़ इक्वल टू यहाँ का 1 अनियन काइंड ऑफ। एंड मिल्क, तो एक पैक में 3 मिल्क के पैकेट आते हैं। तो मैंने 3 पैक लिया था तो 9 पैक मिल्क है। एक पैक में करीब 2 लीटर मिल्क रहता है। तो ये था कॉस्को का ग्रॉसरी हॉल। अब मैं इंडियन मार्केट का ग्रॉसरी हॉल दिखाती हूँ। तो मैंने वहाँ से लाया है आटा, होल व्हीट फ्लावर। ये तूर दाल कॉस्को वाला ही था। पोहा लिया है मैंने थिन, कॉफ़ी लिया है ब्रू, सूजी लिया है मैंने, उड़द दाल, मुरमुरा, गार्लिक। मैं यूजुअली प्रेफर करती हूँ पील्ड गार्लिक लाने को बिकॉज़ पीलिंग इज़ वेरी डिफ़िकल्ट फॉर मी। मैंने सोना मसूरी राइस लिया, जीरा, सॉल्ट एंड इमली। तो ये मैंने इंडियन मार्केट से ग्रीन वेजीज़ लाया था जिसको मैंने धो के सूखने के लिए डाल दिया था। तो जस्ट मैं बहुत थोड़ा ग्रीन वेजीज़ ली थी। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।